आदाब, आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी मीडिया। मैं आपके साथ शाहिद कमरान। देखिए ये खास रिपोर्ट। मलवापुर प्रखंड क्षेत्र के बलवा अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर ग्रामीण एवं सामाजिक कार्यकर्ताओं के द्वारा पूर्व जिला पार्षद अजय भगत के नेतृत्व में एक बैठक किया गया, जहां स्वास्थ्य केंद्र की बदहाल स्थिति की चर्चा करते हुए ग्रामीणों ने कहा कि बरसों से यह स्वास्थ्य केंद्र बंद की कगार पर है। इस अस्पताल को सरकार के द्वारा सुचारू रूप से शुरू किया जाए ताकि लोगों को स्वास्थ्य केंद्र से लाभ मिल सके। इसके लिए जिला प्रशासन एवं स्थानीय प्रशासन को इस बारे में अवगत कराया जा रहा है। ग्रामीणों ने कहा कि अस्पताल को सुदृढ़ ढंग से शुरू नहीं किया जाएगा तो यहाँ के लोग आंदोलन के लिए बाध्य होगा। बैठक में उपस्थित सुबोध कुमार महतो, राम लक्ष्मण पासवान, सुबोध यादव, सरोज झा, संजय सदा, निरंजन कुमार, सरदार अभिजीत सिंह, बालकृष्ण यादव, ललन कुमार, दिलखुश कुमार, सुनील मंडल, राजीव कुमार, सहदेव पासवान समेत दर्जनों ग्रामीण मौजूद थे। ज्ञात रहे कि जिले में स्वास्थ्य उपकेंद्रों से लेकर स्वास्थ्य केंद्रों में ताला लटका पड़ा है। प्रतिनियुक्त कर्मी हैं भी या नहीं कहा भी नहीं जा सकता है। विभागीय स्तर पर सभी केंद्रों पर एएनएम की पोस्टिंग की बात बताई जा रही है, लेकिन कहीं भी अपने अपने कार्यस्थल पर वे दिखाई नहीं दे रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में सभी जगह स्वास्थ्य व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं दिखाई पड़ रही है। अस्पतालों का भवन धराशायी हो रहा है। जगह जगह से सरकार एवं विभाग के विरुद्ध आवाज़ें उठती रही है। देखिए राजीव झा की ये रिपोर्ट। जो बैठक हुआ है बलवा हॉस्पिटल बीटी से जवाने का है और पूरे प्रखंड स्तर पर जितना ज़मीन संसाधन पूर्व में इस अस्पताल को था उतना ज़मीन और संसाधन किसी भी अस्पताल को नहीं था। अतिरिक्त स्वास्थ्य केंद्र बलवा इसको बनाया गया, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि आज करीब 15-20 साल से इस हॉस्पिटल को अस्त व्यस्त कर दिया गया। कुव्यवस्था यहाँ प्राप्त है। कोई भी न डॉक्टर आता है न कोई नर्स आता है। यहाँ भवन जर्जर स्थिति में है। जितनी भी ज़मीन है उसका सीमांकन नहीं कराया गया है, उसका चारदीवारी नहीं कराया गया है। इसीलिए सारे कार्यकर्ताओं ने, इस ग्रामीण स्तर के भी कार्यकर्ता और इस ग्राम के अलग के माने दूसरे गांव का भी कार्यकर्ताओं ने बैठ करके आज हम सभी लोगों ने संकल्प लिया है कि इसको प्रखंड स्तर से जिला स्तर तक, राज्य स्तर तक, केंद्र स्तर तक इस हॉस्पिटल के कुव्यवस्था को अवगत कराया जाएगा और मांग किया जाएगा जल्द से जल्द इस स्वास्थ्य केंद्र को एक सुंदर और अच्छा स्वास्थ्य केंद्र बनाया जाए, जिससे कि यहाँ इस प्रखंड के 70 से 75% लोग पूर्व में भी इलाज कराते थे यहाँ और आज भी इलाज करावें। एक साधारण सा भी बीमार पड़ता है, लोग माने दूर अस्पताल है प्रखंड में, लोग नहीं जा पाता है, लेकिन यहाँ बलवा में यहाँ अगल बगल के सारे गांव के लोग यहाँ इलाज कराने के लिए आने में सुविधा होगी। इसलिए हम लोग मांग करते हैं प्रतिनिधि से भी, प्रशासन से भी कि इसको जल्द से जल्द हम लोग की मांग मानते हुए और यहाँ पर सुव्यवस्थित अस्पताल की व्यवस्था कराया जाए, डॉक्टर उपलब्ध कराया जाए, नर्स उपलब्ध कराया जाए, एएनएम उपलब्ध कराया, कंपाउंडर उपलब्ध कराया जाए और इसको व्यवस्थित किया जाए। अगर नहीं किया जाएगा तो हम लोग चरणबद्ध आंदोलन करने के लिए स्वतंत्र होंगे। इसकी सारी जिम्मेदारी प्रखंड प्रशासन और वरीय प्रतिनिधि को होगी। छोटी बड़ी हर खबर के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल हिंदुस्तानी मीडिया को और बेल आइकन दबाना ना भूलें।